अगर मरने से पहले आपको एक चीज करना चाहते हैं तो वो क्या होगी? स्काई डाइविंग। स्काई क्या डाइविंग? कहे, हम तो खतरों के खिलाड़ी मैं हैं। आपकी इच्छा पूरी कर सकता हूँ। हम ये 55 साल से करना चाहते हैं। शुक्रिया मिस्टर बीस्ट, फाइनली हम ये कर रहे हैं। हम हवाई पहुंच गए। जेनी अपनी लाइफ में इससे भी डरावनी चीज कर चुकी है। उसने मेरे से शादी बूढ़े की। लोग भी मजे कर सकते हैं। मैं थोड़ी एक्साइटेड हूँ और साथ में नर्वस भी। ओह गॉश, पता नहीं ये हमसे होगा कि हम नहीं। ये कर सकते हैं। मैं तैयार हूँ। ये थोड़ा डरावना है। आपकी उम्र ज्यादा है, इसका मतलब ये नहीं कि आप हार मान लो। वो चीजें करें जिसमें आपको बहुत मजा आता हो। सब्सक्राइब कर